नमस्कार दोस्तों, आप सभी किसान भाइयों का हार्दिक स्वागत है, हार्दिक अभिनंदन है हमारे इस YouTube चैनल डिजिटल खेती में। और हम हाजिर हैं एक नई जानकारी के साथ जो आपको खेतीबाड़ी के बारे में अपडेट करेगी। दोस्तों, आज हम यहाँ पे चर्चा करने वाले हैं हार्वेस्टर के बारे में। जो कंबाइन हार्वेस्टर रहता है उसके बारे में आज हम यहाँ पे चर्चा करने वाले हैं। आप सभी लोग जानते हैं कि फसल कटाई के लिए हार्वेस्टर कितना ज़रूरी है, या जिनके पास ज़्यादा ज़मीन है या जो लोग जल्दी से फसल की कटाई करना चाहते हैं तो उनको कंबाइन हार्वेस्टर बहुत ज़रूरी रहता है। और आजकल आपको लगभग सभी एरिया में दिख जाएगा कंबाइन हार्वेस्टर का प्रयोग करते हुए लोग। तो उसके बारे में आज हम यहाँ पे चर्चा करने वाले हैं। दोस्तों, जो वीडियो को पहली बार देख रहे हैं या जो मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं तो उनसे हम निवेदन करते हैं कि वो हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें और उसकी बगल में बेल आइकन है, घंटी का निशान है, आप उस पर भी क्लिक कर दें ताकि जब भी हम नई वीडियो डालेंगे तो आपको नोटिफिकेशन के द्वारा जानकारी मिल जाएगी और आप उस वीडियो को देख सकते हैं। हम यहाँ पे हमारे चैनल पे खेतीबाड़ी के बारे में और जो सरकार की जो विभिन्न प्रकार की योजनाएं रहती हैं कृषि में, चाहे उद्यानिकी में, चाहे पशुपालन में, उनके बारे में हम जानकारी देते रहते हैं। और जो लोग पुराने सब्सक्राइबर हैं, जो पहले से सब्सक्राइब कर चुके हैं, उन सभी से निवेदन है कि आप वीडियो को शेयर ज़रूर करें और वीडियो को लाइक करें। बहुत सारे लोग वीडियो को देख रहे हैं पर शेयर और लाइक बहुत कम करते हैं। आप वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करें ताकि ये जानकारी और लोगों तक भी पहुंच सके और वो भी इसका लाभ ले सकें। तो दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं कंबाइन हार्वेस्टर के बारे में। सोयाबीन वगैरह हो गई या गेहूँ वगैरह हो गई, जो भी फसलें रहती हैं, तो जो भी खेत समतल रहते हैं या जिनमें बड़े बड़े पत्थरों के ढेले नहीं रहते हैं या पत्थर नहीं रहते हैं, उन पे कंबाइन हार्वेस्टर को आप बड़ी आसानी से उपयोग कर सकते हैं। या जो बड़े किसान हैं और कभी कभी क्या रहता है मजदूर भी नहीं मिल पाते हैं या मजदूर मिलते हैं तो बहुत महंगे मिलते हैं और सबकी कटाई लगभग एक साथ आती है, तो इसलिए कंबाइन हार्वेस्टर बहुत सारे लोग उपयोग कर रहे हैं अभी अपने खेतों में। तो हम आज यहाँ पे बात करने वाले हैं कंबाइन हार्वेस्टर में मिलने वाली अनुदान के बारे में, कंबाइन हार्वेस्टर पर मिलने वाले अनुदान के बारे में, कि जो कंबाइन हार्वेस्टर रहता है उस पर सरकार द्वारा कितना अनुदान या कितनी छूट दी जाती है ताकि किसान भाई आसानी से कंबाइन हार्वेस्टर खरीद सकें और अपनी फसलों की कटाई कर सकें। तो इन्होंने कंबाइन हार्वेस्टर को 3 भागों में डिवाइड किया है। जो उसकी जो कटर बार रहती है, जो फसल को काटने के काम में लेते हैं, उसकी लंबाई के आधार पर कटर बार को इन्होंने 3 भागों में बांटा है। पहला है 14 फीट की कटर बार। इसमें एक्स्ट्रा मैनेजमेंट सिस्टम रखना है, यानी कि जो फसल में जो भूसा निकलता है उसको इकट्ठा करने का सिस्टम इसमें लागू रखना है ताकि अनाज भी आ जाए और जो भूसा है वो उसको भी इकट्ठा कर सकें। तो जो 14 फीट का जो कटरवार रहता है उसको उन्होंने पहली श्रेणी में रखा है और दूसरा जो कटरवार रहता है वो 6 से 8 फीट की जो कटरवार रहती है उसके आधार पर इन्होंने डिवाइड किया है। इसमें आप चाहें तो भूसा का जो इकट्ठा करने का जो प्रबंध है, यानी भूसा एक्स्ट्रा मैनेजमेंट है, वो आप रखना चाहें तो रख सकते हैं, या फिर बिना आप भूसा के भी इस हार्वेस्टर को खरीद सकते हैं। तो इसको इन्होंने दूसरी श्रेणी में रखा है, जिसकी जो कटरवार की जो लंबाई है वो 6 से लेकर 8 फीट है। और तीसरे कटरवार की इन्होंने श्रेणी बनाई है और तीसरे हार्वेस्टर की इन्होंने श्रेणी बनाई है जिस कटरवार की लंबाई 6 फीट रहती है। उसमें भी आप चाहें तो आप जो भूसा को इकट्ठा करने के साथ या बिना इकट्ठा किए दोनों तरीके से आप खरीद सकते हैं, जो सा भी किसान भाई खरीदना चाहें। तो इस तरह से इन्होंने जो कंबाइन हार्वेस्टर है उसकी 3 श्रेणियां बनाई हैं, एक 14 फीट वाली कटरवार, एक 6 से 8 फीट वाली कटरवार और एक 6 फीट वाली कटरवार। और जिन किसानों को अनुदान दिया जाना है उसकी भी इन्होंने 2 श्रेणियाँ बनाई हैं। पहली जो श्रेणी है उसमें इन्होंने रखा है महिला किसान को, यानी कि जिसके नाम पे ज़मीन है महिला के नाम पे, और दूसरा छोटा किसान यानी कि लघु किसान जिसके पास 1 से लेकर 2 हेक्टेयर तक ज़मीन है, और तीसरा जो रखा है वो सीमांत किसान है जिसके पास 1 हेक्टेयर से कम ज़मीन है, उसको हम कहते हैं सीमांत किसान। और तीसरा अनुसूचित जनजाति और अनुसूचित जाति यानी SC जाति वर्ग और ST जाति वर्ग, उसके किसानों को इन्होंने पहली श्रेणी में रखा है। और दूसरी श्रेणी जो बनाई है, इनके अलावा जो भी किसान रहते हैं, अगर अपन सामान्य भाषा में बोलें तो अन्य पिछड़ा वर्ग के और सामान्य वर्ग के जो बड़े किसान हैं जिनके पास 2 हेक्टेयर से ज़्यादा ज़मीन है, उनकी जो श्रेणी है उन्होंने उनको द्वितीय श्रेणी में रखा है।
इस तरह से इन्होंने हार्वेस्टर की 3 श्रेणी और जो किसान रहते हैं उनकी 2 श्रेणियाँ बनाई है। उनके आधार पर इनको अनुदान दिया जाना है। अब हम बात करते हैं कि जो कंबाइन हार्वेस्टर रहते हैं उस पर अनुदान को किस तरह इन्होंने बांटा है। पहले प्रकार का कंबाइन हार्वेस्टर जो मैंने बताया था, जिसके कटरवार की लंबाई 14 फीट है, उसमें जो लघु, सीमांत, अनुसूचित जाति और अनुसूचित जनजाति की जो पहली श्रेणी थी उनको 50% अनुदान देना है, यानी 8,56,000 तक का अनुदान वो दे सकते हैं। और इसी में 14 फीट की कटरवार वाले हार्वेस्टर में दूसरे अन्य श्रेणी के जो किसान हैं, जिसमें जो बड़े किसानों को रखा गया है, उनको अधिकतम जो अनुदान मिलेगा वो 6.85 लाख का मिलेगा, यानी कि जो उसकी जो लागत रहती है उसकी 40% अनुदान मिलेगा। और दूसरे प्रकार का जो हार्वेस्टर है, जिसकी कटरवार की लंबाई 6 से लेकर 8 फीट तक रहती है, उस पर जो मिलने वाला अनुदान है उसकी जो राशि रहेगी वो छोटे लघु, सीमांत और महिला और अनुसूचित जाति और अनुसूचित जनजाति के जो कृषक हैं उनको 50% तक रहेगी। लगभग 11 लाख के आसपास उनको अधिकतम अनुदान मिल सकता है। और दूसरे जो 6 से 8 फीट वाला हार्वेस्टर कंबाइन है, उसमें जो सामान्य कृषक या जो बड़े कृषक हैं उनको जो लाभ मिलेगा वो 8,80,000 तक का मिलेगा, यानी कि लागत का 40%। और तीसरा जो कंबाइन हार्वेस्टर है, जिसकी कटरवार की लंबाई 6 फीट है, उसमें जो इन्होंने डिवाइड किया है अनुदान को, वो पहले टाइप का जो कृषक है, छोटा, लघु, सीमांत और महिला कृषक और अनुसूचित जाति वाले कृषक, उनको लागत का 50% या अधिकतम जो राशि रखी है वो 7 लाख रुपये रखी है। और इसी में 6 फीट के कटर हार्वेस्टर में जो अनुदान की जो राशि रखी है सामान्य कृषक के लिए या बड़े कृषक के लिए, वो इन्होंने जो राशि रखी है वो रखी है 5,60,000। तो इस तरह से इन तीनों प्रकार के हार्वेस्टर पर अनुदान मिलेगा। इन्होंने हार्वेस्टर को 3 श्रेणी में डिवाइड किया है और किसानों को 2 श्रेणी में डिवाइड किया है। तो इस तरह से अनुदान का लाभ मिलना है। अब अगला नेक्स्ट स्टेप आता है कि इसके लिए आवेदन कैसे करना है। तो आवेदन करने के लिए सबसे जो ज़रूरी चीज़ है वो ये है कि आवेदन करने के लिए जो सामान्य कृषक हैं, जो दूसरी श्रेणी वाले हैं, उनको 1 लाख रुपए का डिमांड ड्राफ्ट बनवाना पड़ेगा। और जो दूसरे पहली श्रेणी वाले जो कृषक थे, लघु कृषक, सीमांत कृषक, महिला या अनुसूचित जाति या जनजाति वाले, उनको 50,000 रुपये का डिमांड ड्राफ्ट बनवाना पड़ेगा। डिमांड ड्राफ्ट पहले बनवाना पड़ेगा क्योंकि जब ये आवेदन करेंगे तो उसके साथ उसकी स्कैन कॉपी और जो डिमांड ड्राफ्ट रहता है उसकी डिटेल आवेदन में लिखनी पड़ेगी। तो आपको डिमांड ड्राफ्ट पहले बनवाना पड़ेगा। तो जो भी किसान भाई कंबाइन हार्वेस्टर खरीदना चाहते हैं या उस पर अनुदान का लाभ लेना चाहते हैं, तो ये तैयारी वो पहले से करके रखें आवेदन करने के लिए। और दूसरा ये है कि इसके आवेदन की तारीख कितनी है। तो इसके आवेदन की जो तारीख है वो 5 अगस्त से लेके नहीं और 19 अगस्त 2019 तक रखी गई है, यानी कि लगभग 14-15 दिन का टाइम किसानों को दिया गया है आवेदन करने के लिए। तो इस तारीख के अंदर वो आवेदन कर सकते हैं। अब यह है कि इसका आवेदन कहाँ होगा। तो इसका आवेदन जो है ऑनलाइन होगा, क्योंकि ये योजना मध्य प्रदेश के लिए है। तो आप MP ऑनलाइन के जो कंप्यूटर सेंटर रहते हैं या कियोस्क रहते हैं, उन पर जाके किसान भाइयों को इसके लिए आवेदन करना है। आप उनसे जाके बोलेंगे कि हमें कंबाइन हार्वेस्टर के लिए आवेदन करना है, तो वो आपका आवेदन कर देंगे। तो इस तरह से किसान भाई आवेदन कर सकते हैं। और जो किसान भाई इस योजना के बारे में ज़्यादा जानकारी लेना चाहते हैं, वो या तो आपके ज़िले में जो कृषि विभाग है या फिर कृषि अभियांत्रिकी का विभाग भी रहता है, वहाँ पे सहायक कृषि यंत्री बैठता है। आप चाहें तो उनसे भी संपर्क कर सकते हैं और योजना के बारे में पूरी जानकारी ले सकते हैं। दूसरा, एक और वेबसाइट आती है www.mpdage.org। इस पर भी आप क्लिक करेंगे, गूगल पर सर्च करेंगे तो ये वेबसाइट ओपन हो जाएगी और यहाँ पे भी आप इसकी जानकारी ले सकते हैं। तो इस तरह से आपको कंबाइन हार्वेस्टर के लिए आवेदन करना है। इन्होंने जो तय किया है वो ये किया है कि एक ज़िले में अधिकतम 4 कंबाइन हार्वेस्टर ये दे सकते हैं। तो किसान भाई जो भी कंबाइन हार्वेस्टर लेना चाहते हैं, ख़रीदना चाहते हैं या अनुदान का लाभ लेना चाहते हैं, वो MP ऑनलाइन के माध्यम से आवेदन कर सकते हैं। अगर आवेदन 4 से ज़्यादा आएंगे तो लॉटरी के द्वारा उनको डिसाइड किया जाएगा, क्योंकि वो अधिकतम 4 कंबाइन हार्वेस्टर ही दे सकते हैं एक ज़िले में।
तो दोस्तों ये योजना मध्य प्रदेश के लिए है। जो भी किसान मध्य प्रदेश के हैं और कंबाइन हार्वेस्टर खरीदना चाहते हैं वो इस योजना का लाभ ज़रूर लें और आवेदन ज़रूर करें। तो दोस्तों आशा है ये जानकारी आपके काम की होगी। और जो भी अगर आपको लगता है कि कोई आदमी आपके संपर्क में है जो कंबाइन हार्वेस्टर खरीदना चाहता है तो आप इस वीडियो को उसको शेयर कर सकते हैं। तो दोस्तों आप सभी से फिर एक बार निवेदन है कि आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, जो नए व्यूअर हैं, जो नए वीडियो देखने वाले हैं, और जो पुराने सब्सक्राइबर हैं जिन्होंने पहले से ही चैनल को सब्सक्राइब कर रखा है वो वीडियो को शेयर व लाइक ज़रूर करें। दोस्तों लाइक करना ना भूलें, बहुत कम लाइक आ रहे हैं, थोड़ा सा ध्यान रखें, सहयोग करें हमें, ताकि हम आपको खेतीबाड़ी के बारे में नई नई जानकारी से अवगत कराते रहें। तो धन्यवाद दोस्तों, डिजिटल खेती चैनल देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद आप सभी का।